हेलो एवरीवन, वेलकम टू बैक बेंचर्स यूट्यूब चैनल। सो गाइज़, यहाँ पे मैं आपसे डिस्कस करने वाला हूँ नेवी एमआर की स्ट्रेटजी के बारे में। लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि परीक्षा ऐप पे जो है टेस्ट सीरीज़ अवेलेबल हैं एसएसआर और AA के लिए, और साथ ही एयरफोर्स सेक्शन वाई ग्रुप के लिए भी। तो अगर आपने परचेज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर आप बेंचर 40 कोड का यूज़ का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। ठीक है गाइस, तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं और वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, यहाँ पे जो है सबसे पहले मैं सिलेबस बता देता हूँ आपको एक बार, ठीक है, क्योंकि सिलेबस का काफ़ी कैंडिडेट्स को पता नहीं होता है एमआर का। वो एसएसआर और AA की तरह इसे प्रिपेयर करते हैं, जबकि एग्ज़ाम बिल्कुल अलग है एसएसआर और AA से। ये 10th लेवल का एग्ज़ाम है, तो आपको जो पढ़ना है वो भी 10th लेवल का ही पढ़ना है। कैसे कैसे पढ़ना है सारा डिस्कस करेंगे। सबसे पहले सेक्शन ए होता है साइंस और मैथमेटिक्स का। यहाँ से आपको 25 क्वेश्चंस जो है पूछे जाएंगे। सेकंड जो सेक्शन होता है वो होता है जनरल अवेयरनेस का। यहाँ से भी आपको 25 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ठीक, तो साइंस और मैथमेटिक्स वाला जो सेक्शन है, यहाँ पे आपको चैप्टर के नाम दिए हुए हैं, एक बार देख लेते हैं। और बाकी ये सब जो आपको पढ़ना है 10th लेवल तक का ही है, जैसे नेचर ऑफ मैटर, यूनिवर्स, इलेक्ट्रिसिटी एंड इट्स एप्लीकेशन, फोर्स एंड ग्रेविटेशन, न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन, वर्क, एनर्जी एंड पावर, हीट, टेम्परेचर, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स, कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स, मेजरमेंट इन साइंस, और साउंड एंड वेव मोशंस, और साथ ही एटॉमिक स्ट्रक्चर। फिर उसके बाद में आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये मैथमेटिक्स का कुछ दिया हुआ है। मैथमेटिकल सिंप्लीफिकेशन, रेशियो प्रोपोर्शन है, अलजेब्रिक आइडेंटिटीज़ हैं, लीनियर इक्वेशन है, पॉलिनोमियल्स है, उसके बाद में सिमल्टेनियस इक्वेशंस है, और बेसिक ट्रिग्नोमेट्री है। मतलब जो 10th लेवल तक का आपका मैथ होता है, एक तो वो है, और प्लस आप उसमें कंबाइंड कर दो अर्थमेटिक। ठीक, तो अर्थमेटिक 10th वाला, अर्थमेटिक और 10th वाला मैथ, ये तो आपको मैथ्स करना है। और जो साइंस आपको करना है वो करना है, स्पेशली जो मैं बता रहा हूँ 8th 9th और 10th, इतना आप पढ़ लेना, इनफ रहेगा। वैसे तो 9th और 10th का ही आएगा टोटल, ठीक है, लेकिन कुछ पॉइंट्स ना हम भूल जाते हैं। वैसे वो 9th 10th में रिपीट हो जाते हैं, लेकिन 8th को भी अगर आप पढ़ लेंगे तो सही रहेगा आपके लिए। और आप इन्हें कंप्लीट भी कर सकते हैं, कोई इतना ज़्यादा हार्ड नहीं है। फरवरी के लास्ट में इसका एग्ज़ाम होगा एमआर का, तो आप जो है इसे अच्छे से कर सकते हैं एकदम। अभी आपके पास काफ़ी टाइम है, ठीक है गाइज। तो ये तो हुई मैथ्स के बाद में। अब आते हैं जनरल अवेयरनेस का सेक्शन जो होता है, सेक्शन बी, 25 मार्क्स का यहाँ से आएगा। यहाँ से आपको क्वेश्चन कहाँ से आते हैं? ज्योग्राफी से। ज्योग्राफी के अंदर आपको क्या क्या पढ़ना है? सॉइल, मिट्टी, ठीक है, रिवर्स, नदियाँ, माउंटेन्स, पोर्ट्स, इनलाइन और हार्बर्स। उसके बाद में कल्चर, रिलीजन, फ्रीडम मूवमेंट, इम्पोर्टेंट नेशनल फैक्ट्स अबाउट इंडिया, हेरिटेज, आर्ट्स एंड डांस। उसके बाद में यहाँ पे आप देख सकते हैं हिस्ट्री भी आपको पढ़नी है, डिफेंस, वर्ड्स, ऑथर्स, डिस्कवरीज, डिसीज़ और न्यूट्रिशन। उसके बाद में करंट अफेयर्स भी आपको पढ़ना है, ठीक है, लैंग्वेजेस, कैपिटल एंड करेंसीज, कॉमन नेम्स, फुल फॉर्म्स एंड एब्रीविएशंस, ठीक है, करंट अफेयर्स आएगा और ये सब आएगा आपको। और यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं एमिनेंट पर्सनैलिटीज़, उसके बाद में नेशनल बर्ड, एनिमल, स्पोर्ट, फ्लावर, एंथम, सॉन्ग, फ्लैग, मॉन्यूमेंट्स, ये सब आप कर लेंगे, ईजी है, इतना हार्ड नहीं है। टीम्स, नंबर ऑफ़ प्लेयर्स, तो ये सब आपको करना है। ये सब आएगा 25 नंबर का, और 25 का इधर से आएगा आपका, ठीक है। क्वेश्चन बिल्कुल भी हार्ड नहीं आते हैं, एकदम बेसिक क्वेश्चंस आते हैं। अगर आप अच्छे से पढ़ाई करेंगे तो बिल्कुल आपका एग्ज़ाम जो है क्लियर हो जाएगा नेवी एमआर का। सबसे पहले अगर मैं कट ऑफ की बात करूँ, क्योंकि काफ़ी कैंडिडेट्स का ये क्वेश्चन होता है, तो मैं आपको बताना चाहूँगा इसका जो कट ऑफ होता है वो स्टेट वाइज सेलेक्ट होता है, ठीक है। स्टेट वाइज इसका जो कट ऑफ है वो किया जाता है, जैसे यूपी, राजस्थान, बिहार, इनका हाई जाता है। जो ऐसे स्टेट हैं जैसे पश्चिम बंगाल हो गया, इन ऐसे ऐसे जो स्टेट हैं, यहाँ के कैंडिडेट्स का कट ऑफ लो जाता है, ठीक है गाइज। लेकिन फिर भी अगर मैं बात करूँ, अगर 40 मार्क्स आप कर लेते हैं तो सेफ स्कोर होगा 40 का एक, और ये आप कर भी सकते हैं, इतना ज़्यादा हार्ड नहीं है नेवी एमआर का, ठीक है। तो सबसे पहले अगर मैं टोटल क्वेश्चंस की बात करूँ, 50 क्वेश्चन होते हैं, टाइम आपको मिलता है 30 मिनट्स का। तो आप ये मान के चलो, जो 25 क्वेश्चन आते हैं जीके वाले, वो तो वन लाइनर होते हैं, उन्हें तो आप 5 मिनट्स में ही कंप्लीट कर सकते हो। जो आता है उसे टिक करना है, जो नहीं आता उसे नहीं करना है, वो तो 5 मिनट के अंदर आप कंप्लीट कर लोगे। जो मैथ्स वाला सेक्शन होता है ना, मैथ्स और साइंस वाला, वो आपको टाइम लेता है, उसमें आपको जो है क्वेश्चन सोल्व करने होते हैं। मैथ्स के अच्छे खासे क्वेश्चन आते हैं 13-14, तो आप उन्हें जो है फुल टाइम देना, उसमें आप बिल्कुल भी मार मत खाना, उन्हें अच्छे से सोल्व कर लेना, ठीक। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं मैथ वाले सेक्शन की। ये मैं जो है इसे बांटूंगा 3 स्लॉट में, मतलब 3 स्लॉट में ही आपको पढ़ाई भी करनी है।
आप ये मैटर नहीं करता कि आप जो है कितने दिन पढ़ते हैं, मैटर ये करता है आप कितना पढ़ते हैं और क्या आप सभी जितना भी आपका सिलेबस है हर सब्जेक्ट को टाइम दे पा रहे हैं या सिर्फ किसी एक सब्जेक्ट पे फोकस कर रखा है। देखिए अगर एसएसआर और डबल ए हो तो वहाँ पे एक ही सब्जेक्ट का काफ़ी वेटेज होता है, 25-25 मार्क्स का होता है। तो वहाँ पे जो है आप इजीली किसी एक सब्जेक्ट को स्ट्रॉन्ग बना के मार्क्स अच्छे गेन कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, ये एमआर है, इसे बिल्कुल वाई ग्रुप की तरह कंपेयर करके चलो। एक एक नंबर आपके लिए जो है इम्पोर्टेंट है, एक एक नंबर से जो है आप बाहर हो सकते हो। तो नेवी एमआर, इसमें मैथ्स आता है आपका 12 से 13 नंबर का और साइंस भी 12 से 13 नंबर का। मतलब मैथ्स और साइंस मिला के टोटल 25 क्वेश्चन आएंगे। तो रेशो दोनों का बराबर ही रहेगा, 60-40 का रेशो रहता है, ठीक। उसके बाद में जीके की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से 25 क्वेश्चन आएंगे। ज़्यादातर जो सब क्वेश्चन होते हैं वो स्टैटिक जीके के होते हैं, क्योंकि जो ये अभी ऊपर सिलेबस था वो सभी का सभी स्टैटिक जीके के अंदर ही कवर हो जाता है, ठीक है गाइज़। तो अब बात कर लेते हैं, सबसे पहले सेक्शन है मैथ्स। तो मैथ्स आपको कौन कौन सा पढ़ना है, एक तो 9-10 का पढ़ लेना है, वहाँ से 5-6 नंबर का आएगा, और एक अर्थमेटिक 7-8 नंबर का वहाँ से आएगा, ठीक है। बुक्स की अगर मैं बात करूँ तो जो ये 10th वाली है इसके लिए आप एनसीईआरटी को फॉलो कर लेना, ठीक है। 9-10 के लिए उससे बेस्ट कुछ भी नहीं है, और एनसीईआरटी में बेसिक क्वेश्चन है, आप उन्हें ईजिली कवर कर भी सकते हैं। तो इनके लिए आप एनसीईआरटी पकड़ लीजिए। और जो अर्थमेटिक है इसमें जो क्वेश्चन आते हैं बिल्कुल बेसिक क्वेश्चन आते हैं, आप कहीं से भी पढ़ लेना। जैसे मान लो प्रॉफिट और लॉस है आपका चैप्टर, तो प्रॉफिट लॉस आप यूट्यूब पे डालिए, काफ़ी सारे हर चैनल की वीडियोस आएंगी, आप किसी से भी पढ़ लीजिए। लेकिन ध्यान रखिएगा जिससे आप प्रॉफिट लॉस पढ़ोगे, मतलब जिससे एक चैप्टर पढ़ोगे, आपको बाकी के सभी चैप्टर भी उसी टीचर से पढ़ने हैं, और साथ ही पूरे पूरे पढ़ने हैं। ये नहीं कि प्रॉफिट लॉस की एक वीडियो देख ली कि ये मुझे समझ में आ रहा है चलो छोड़ो, ठीक है, ऐसा नहीं करना है। सारी जितने भी मतलब कंप्लीट चैप्टर करना है, चाहे कहीं से भी कर लो। अगर आपको वो अच्छा नहीं लगता तो आप कोई सी भी बुक ले आइए। अर्थमेटिक के लिए काफ़ी सारी बुक्स जो हैं अवेलेबल हैं, प्ले स्टोर पे अवेलेबल हैं, अगर आप डाउनलोड करना चाहें। वरना बेटर आपके लिए यही रहेगा कि आप जो है ऑफलाइन कोई भी बुक लेकर आ जाओ, ठीक है, और उससे पढ़ लो। तो ये करना है आपको। तो कोई सी भी बुक जो है आप ला सकते हैं अर्थमेटिक के लिए, ठीक है गाइज़। उसके बाद में बात कर लेते हैं सेक्शन बी की, जो होता है साइंस। यहाँ से भी 12-13 नंबर के लगभग ही आता है। मतलब ऐसे होता है, अगर मैथ्स आपका ज़्यादा का आएगा तो साइंस कम का आएगा, साइंस अगर ज़्यादा आएगा तो मैथ्स कम आएगा। रेशो 1-2 नंबर का ही अंतर होता है। जैसे मान लो मैथ्स 13 नंबर का आ गया तो साइंस फिर 12 का आएगा, अगर साइंस 13 का आ गया तो मैथ फिर 12 का आएगा, ऐसे आता है, ठीक है। साइंस की अगर हम बात करूँ तो साइंस में आपको जो है फिजिक्स पढ़नी है बस एनसीईआरटी में से, यानी जो 9th और 10th की एनसीईआरटी है ना, उसमें से सिर्फ फिजिक्स पढ़नी है, केमिस्ट्री और बायोलॉजी नहीं पढ़नी है, ठीक है। और स्टैटिक साइंस आपको पढ़ना है। स्टैटिक साइंस के लिए आप क्या कर सकते हैं, सामान्य विज्ञान के 100 महत्वपूर्ण प्रश्न, 500 महत्वपूर्ण प्रश्न, ऐसे पीडीएफ बहुत सारी अवेलेबल होती हैं यूट्यूब पर, काफ़ी क्वेश्चन अवेलेबल होते हैं, उन्हें आपको पढ़ लेना है, ठीक है। ये सब आपके लिए इनफ रहेगा साइंस के लिए, ठीक है गाइज़। उसके बाद में सेक्शन सी बात कर लेता हूँ मैं जीके के लिए, जो कि सबसे इम्पोर्टेंट जो है इसका फैक्ट रहेगा। मतलब अगर आपने जीके में अच्छा स्कोर कर लिया तो आप ये मान के चलो ओवरऑल आपका पेपर अच्छा चला जाएगा, क्योंकि मैथ्स का होता है सोल्व करने का, और उसे ज़्यादातर सभी सोल्व कर लेते हैं। इतने इजी क्वेश्चन आते हैं कि आप जो है बिल्कुल आसानी से उन्हें कंप्लीट कर लोगे। लेकिन जो आपका जीके वाला सेक्शन होता है उसमें तो सब याद करने को होता है, जितना ज़्यादा आप याद करोगे उतना ज़्यादा आपको बेनिफिट मिलेगा। तो जीके के अंदर जो है मैंने इसे बांट दिया है 4 सेक्शन में, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, स्टैटिक जीके और करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स आपको करनी है मंथली आप किसी भी चैनल से पढ़ लो या फिर कहीं से भी पीडीएफ डाउनलोड कर लो, ठीक है। मंथली करंट अफेयर पढ़नी है, बिल्कुल बेसिक वाली, ठीक है। आपको इतनी मतलब ज़्यादा डीप में नहीं जाना है, कौन मरा कौन नहीं मरा, कौन संगीतकार मर गया, ऐसे क्वेश्चन नहीं आने वाले। अगर कोई ज़्यादा ही फेमस पर्सनैलिटी जो है मरी हो, या फिर किसी ज़्यादा मतलब कुछ भी अगर ज़्यादा ऐतिहासिक हुआ हो कुछ, तो आप उसे पढ़ लेना, वरना उसे मत पढ़ना, ठीक है। तो करंट अफेयर्स के लिए आपको जो है मंथली पढ़ना है और बेसिक पढ़ना है। स्टैटिक जीके के जो है 1000 क्वेश्चन जो हैं होते हैं स्टैटिक जीके के, वैसे तो 5000 तक होते हैं। तो इसकी पीडीएफ जो है मेरे पास अवेलेबल है, मैं टेलीग्राम ग्रुप पे सेंड कर दूंगा। आप जो है टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए डिस्क्रिप्शन के लिंक से, वहाँ पे जो है मैं पीडीएफ ये पहुँचा दूँगा। मैं जितना भी आपसे बोल रहा हूँ कि ये वाली पीडीएफ मिलेगी, वो वाली पीडीएफ मिलेगी, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। जब भी मैं टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर करूँगा उससे पहले मैं उसकी एक वीडियो भी बनाऊँगा कि आप ग्रुप को कैसे ज्वाइन कर सकते हो और कैसे आपको पीडीएफ मिल सकती है। अभी के लिए तो मैं आपको सिर्फ इतना बता रहा हूँ, अगर आपने ज्वाइन नहीं करा है तो आप कर सकते हैं, क्योंकि आने वाले टाइम में मैं पीडीएफ वहाँ पर डालूँगा। क्योंकि हो सकता है आने वाली कुछ वीडियोज़ आपसे मिस हो जाएँ
या कुछ भी हो सकता है। तो आप जो है टाइम बिल्कुल अभी से करें, आप अभी से ही ग्रुप को ज्वाइन कर लो, ठीक। तो ज्योग्राफी और हिस्ट्री की अगर मैं बात करूं तो यहाँ से भी आपको सिर्फ आप क्या कर सकते हैं, आप अगर ये पीडीएफ वगैरह से भी नहीं पढ़ना चाहते, आप लूसेंट की बुक लेके आओ। उसमें एक मिसलेनियस नाम से होता है, ठीक है। वो अलग ही टॉपिक होता है, एक मिसलेनियस के नाम से चैप्टर सा बना होगा। उसके अंदर 40-50 टॉपिक होते हैं। विविध हिंदी में अगर पढ़ते हैं तो विविध के नाम से होगा कि भारत में प्रथम महिला, भारत में प्रथम पुरुष, अंतर्राष्ट्रीय स्थल स्मारक, ऐसे होते हैं, ठीक है। 40-50 टॉपिक जो है वो होते हैं। आप वो बुक ले आओ और उससे कर लो। उसमें हिस्ट्री, ज्योग्राफी, बाकी सब कुछ भी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस मिसलेनियस वहाँ से आप कर लो, ठीक है। तो इतना अगर आप कर लोगे तो आपका जो है जीके का भी बेड़ा पार हो जाएगा, जीके का कल्याण हो जाएगा। फुल फॉर्म के लिए आपको क्या करना है, डेली 10 या 15 फुल फॉर्म आप याद करते चलो। अगर एक साथ याद करोगे तो नहीं होने वाली। अगर अभी से डेली 10 से 15 फुल फॉर्म याद करते हुए चलोगे तो आपको जो है बहुत बेनिफिट मिलेगा इनका, ठीक है गाइस। अगर मैं यूट्यूब की बात करूं तो यूट्यूब पे आप जो है बैक बेंचर्स यानी मुझे फॉलो कर सकते हैं। बाकी कोई भी चैनल मुझे ऐसा अच्छा नहीं मिला जो एमआर के लिए प्रिपरेशन कराता हो। मैं आपको जीके के जो क्वेश्चन कराऊंगा वो जीके आपको AA, SSR, MR और वाई ग्रुप चारों एग्ज़ाम में हेल्प करेगी। और जहाँ तक है मुझे लगता है कि आप सभी ने भी MR, SSR, AA, वाई ग्रुप, एक्स ग्रुप सभी के फॉर्म फिलअप करे होंगे, ठीक है। तो सभी के साथ तैयारी भी हो सकती है बिल्कुल, ठीक है गाइस। बस ये होता है वाई ग्रुप के लिए आपको इंग्लिश जो है अलग से पढ़ना पड़ता है, जबकि MR के लिए आपको इंग्लिश नहीं पढ़ना पड़ता है, सिर्फ 3 सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं। यहाँ पे रीजनिंग भी नहीं आता है, बस जीके, साइंस और मैथ्स ही आएगा। तो आप जो है इजीली इन्हें कर सकते हैं। आप डेली अगर 1.5 घंटा भी हर सब्जेक्ट को देंगे और फिर 30 मिनट का एक प्रैक्टिस सेट लगा लेंगे तो ज़्यादा टाइम होता नहीं है, सिर्फ 4-5 घंटे बैठते हैं और 5 घंटे की पढ़ाई इनफ है। और आप कर भी सकते हैं पर डे 5 घंटे की, कोई इतनी ज़्यादा नहीं है और कम भी नहीं है, इनफ है, ठीक। अगर मैं प्रैक्टिस सेट्स के बारे में बात करूँ तो लूसेंट, करतार, एसके, अरिहंत कोई से भी आप ले सकते हैं, ऑफलाइन मिल जाएंगे आपको। या अगर आप ऑनलाइन कोई टेस्ट देना चाहते हैं मोनो क्लास पे दे सकते हैं। परीक्षा ऐप से आप जो है डाउनलोड कर सकते हैं, जो टेस्ट सीरीज़ आप परचेज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब ये जो पॉइंट्स हैं ये मैंने SSR और AA के लिए भी रिपीट करे थे और मैं यहाँ पे भी इन्हें रिपीट करूँगा, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी हैं। तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन 30 मिनट में करने होते हैं और 30 ही मिनट में आपको सोल्व भी करने हैं यहाँ पे भी, ठीक है, क्योंकि इनफ टाइम आपको मिलने वाला है। जो जीके के क्वेश्चन हैं उन्हें आप 5 मिनट में फिनिश कर दोगे और साइंस के क्वेश्चन भी पढ़ के, मतलब मैथ्स के लिए आपको इतना टाइम मिल जाएगा कि आपको 20 मिनट में सिर्फ 12-13 क्वेश्चन हल करने होंगे। और वो अगर आप कर जाते हो अच्छे से तो बस आप ये मान लो आपका जो कट ऑफ है वो इजीली क्लियर हो जाएगा। कट ऑफ आप 14 मार्क्स का जो है टारगेट बना के रखिए, इससे ज़्यादा कट ऑफ बिल्कुल नहीं जाएगा, चाहे कोई सा भी स्टेट हो आपका, ठीक है। तो एवरीडे स्टडीज़ मस्ट, तो आपको पर दिन पढ़ना है, ठीक है, डेली पढ़ना है, चाहे जो भी पढ़ो। पहले बात तो जब भी आप पढ़ो एक तो तीनों सब्जेक्ट को पढ़ो, कभी भी एक सब्जेक्ट को मत पढ़ो। अगर आपको 1.5 घंटा भी मिल रहा है तो भी आप आधा घंटा 30-30 मिनट का स्लॉट में तीनों सब्जेक्ट को पढ़ो, ठीक। और डेली पढ़ना बहुत ज़रूरी है। कई बार कुछ काम पड़ जाता है घर में या 3-4 दिन की छुट्टी लग जाती है, कैसे भी 3-4 दिन का कुछ ज़रूरी काम आ गया हो तो उसके बाद कंटिन्यूसली जो है बंद हो जाती है और बच्चे छोड़ देते हैं पढ़ाई। आपको ऐसा नहीं करना है। अगर 4 दिन, 5 दिन या हफ्ता भर आपकी पढ़ाई छूट भी गई है किसी भी कारण से तो आप फिर से स्टार्ट कर दो, उसे रोज़ाना कंटिन्यू रखो, ठीक। ऑलवेज़ भी मोटिवेटेड, हमेशा आपको मोटिवेट रहना है। कभी भी ये नहीं सोचना है कि उस स्टेट की कट ऑफ तो कम जाती है, मेरे स्टेट की कट ऑफ हाई जाती है, ऐसा कुछ भी आपको अपने माइंड में नहीं लाना है। निगेटिविटी कोई भी नहीं लानी है। हमेशा आपको इजी टॉपिक से स्टार्ट करना है, ठीक है। जैसे आप चैप्टर पढ़ने जा रहे थे वर्क एनर्जी पावर, आपको समझ में नहीं आ रहा तो ज़रूरी नहीं है कि आप वर्क एनर्जी पावर ही आपको आज पढ़ना है, आप आज कोई और सा टॉपिक पढ़ लो। डे को वेस्ट नहीं करना है बिल्कुल भी, बस ये सोचने में कि ये हार्ड है, ये हार्ड है। उसी में जो है आपके 5-6 दिन कब निकल जाएंगे आपको पता भी नहीं चलेगा। और उसके बाद में आप बुक को साइड में रख दोगे और कुछ नहीं होने वाला फिर। अगर आपको पढ़ना है तो इजी से स्टार्ट करो, उससे आपका इंटरेस्ट भी बनेगा उस सब्जेक्ट के अंदर, ठीक है। तो हमेशा इजी टॉपिक से स्टार्ट करना है आपको। उसके बाद में आपको जो है अपने आप को क्रेडिट देना है। जैसे आपने कुछ भी काम करा, मान लो आपने आज जीके का टॉपिक पढ़ना था कि जो जितने भी अंतर्राष्ट्रीय स्थल हैं महत्वपूर्ण, तो जैसे ही आप उन सबको ख़त्म कर लो तो अपने आप को शाबाशी दे सकते हो। कुछ भी आप कर सकते हो जिससे आपका जो है मन खुश होता हो, जिसे करना आपको अच्छा लगता है आप वो कर सकते हैं, ठीक है। उससे क्या होगा, आपका मोटिवेशन बढ़ेगा और आपका कॉन्फिडेंस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगा। तो आप जो है क्रेडिट ज़रूर दें अपने आप को, कुछ भी काम आप करें अपने आप को शाबाशी दें,
कोई और भी नहीं दे रहा तो खुद ही दे लो, क्या हो गया। एडोबी फॉर रिवीजन, ये जो है सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है। आप जो भी पढ़ते हो एक हफ्ते का, उसका एक दिन रिवीजन रखो। उस दिन वो कोई भी सा भी दिन हो, क्योंकि कई दफ़ा ऐसा होता है हमारा पढ़ने का मन नहीं करता। जैसे मान लो कई दफ़ा क्या होता है, मंगलवार है मान लो आज, और मंगलवार में मार्केट लगती है आपके घर के आसपास, तो दोस्तों के साथ गप्पे शप्पे मारने चले जाते हैं, तो उस दिन पढ़ाई का दिल नहीं करता कि यार आज नहीं पढ़ने वाला हूँ मैं, तो उस दिन आप रिवीजन का रखो। ठीक है, तो ज़रूरी नहीं है मंगलवार ही रखना है, कोई सा भी दिन आप रख लो। और अगर आप ऐसे कहीं जाते आते नहीं हो तो उसके बाद में आप क्या कर सकते हो, डेली के डेली रिवाइज़ कर सकते हो, आपको काफ़ी टाइम मिलेगा। ठीक है गाइस, तो या तो आप डेली के डेली भी रिवाइज़ कर सकते हो, या हफ्ते में एक दिन भी बना के उस दिन सारे रिवाइज़ कर सकते हो। उसके बाद में नेक्स्ट क्या है आपको करना है कि प्रैक्टिस सेट जब भी आप सोल्व करो, आपको सारे क्वेश्चन देखने हैं, कम से कम देखने तो हैं ही हैं, 50 के 50 क्वेश्चन। कई बार आते हैं ये क्वेश्चन, लास्ट में मुझसे पूछा भी गया था जब SSR AA का एग्ज़ाम हुआ कि मैं तो भाई सारे क्वेश्चन देख ही नहीं पाया। तो यही प्रॉब्लम होती है, शुरू में हार्ड क्वेश्चन होते हैं, उन्हीं में आप उलझ के रह जाते हो। तो अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा है, आप उस पर ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी वेस्ट मत करो, 10 या 15 सेकंड देखो, उतने में ही आपको पता चल जाएगा कि आप इसे जल्दी से कर सकते हैं या नहीं। अगर आपको लग रहा है कि हाँ मैं इसे कर सकता हूँ लेकिन टाइम टेकिंग है, तो उसे तुरंत छोड़ दो, पहले बाकी के क्वेश्चन कर लो। ठीक। और नेवी MR का जब आप एग्ज़ाम दोगे तो सबसे पहले आपको GK वाला सेक्शन ख़त्म करना है। GK वाला सेक्शन ख़त्म करने के बाद साइंस का सेक्शन ख़त्म करना है, उसके बाद मैथ्स वाले सेक्शन पे आपको जाना है। ठीक है, तो ऐसे आपको जो है प्रैक्टिस सेट में भी सोल्व करने हैं, जब भी आप प्रैक्टिस सेट को सोल्व करेंगे। ठीक। और हमेशा एक बात का ध्यान रखना है, आपका हार्ड वर्क ही आपको सक्सेस दिलाएगा, कोई भी शॉर्टकट नहीं होता है सक्सेस का। क्योंकि कई दफ़ा ऐसा होता है कि बच्चे पैसे दे दे के जो है फिक्स कर लेते हैं बात, और बाद में पकड़े जाते हैं, तो फिर उनका कुछ भी नहीं होता। ठीक है, तो सफलता एक दिन में नहीं मिलती, पर एक दिन ज़रूर मिलती है, आपको इस बात को ध्यान रखना है। अगर आप आज पढ़ रहे हैं तो उसे आज पढ़ रहे हैं वो कल आपकी ज़रूर हेल्प करेगा, आने वाले भविष्य में वो आपके लिए ज़रूर फ्रूटफुल होगा। ठीक है गाइज़, तो बस इतनी सी जानकारी आपको देनी थी। आई होप कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। इस स्ट्रेटजी को ज़रूर आप फॉलो करिएगा, इन पॉइंट्स को ज़रूर आप याद रखिएगा। और एक बात मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आपने परीक्षा ऐप को जो है अभी तक डाउनलोड नहीं करा है तो कर लो, और वहाँ पे टेस्ट सीरीज़ आप जो है परचेज़ ज़रूर करिएगा, काफ़ी अच्छी टेस्ट सीरीज़ है। ठीक, क्योंकि कई कैंडिडेट्स का जो है इस पे अच्छा रिव्यू भी आया है, तभी मैं आपको अब बोल रहा हूँ, वरना जो पहली वीडियोज़ थी उनमें मैंने आपको बोला था कि आपकी इच्छा है परचेज़ करो या मत करो। लेकिन अभी मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कुछ कैंडिडेट्स का रिव्यू आया है और वो अच्छी बता रहे हैं, तो आप भी परचेज़ कर सकते हो, क्योंकि 100-150 रुपये आप इधर उधर भी कहीं भी उड़ा ही देते हो, तो परचेज़ ज़रूर करें। मैं आपको फोर्स नहीं कर रहा हूँ, मैं आपको एक सलाह दे रहा हूँ, अच्छी सलाह। तो आप जो है एक बार ज़रूर उसे परचेज़ कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है गाइज़, और बाकी फोर्स कर नहीं रहा हूँ मैं, अगर आपको परचेज़ नहीं करनी हो तो आप ना भी करें, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है टोटली। लेकिन आप उसे परचेज़ करें या ना करें, इस स्ट्रेटजी को ज़रूर फॉलो कर लीजिएगा, ये आपको बहुत हेल्प करेगी आपके एग्ज़ाम के टाइम। गोल्डन पॉइंट्स आप इन्हें मान के चलो, आप इन पॉइंट्स को ज़रूर याद रखिएगा। स्ट्रेटेजी कोई भी हो, आपका मोटिव एक ही होना चाहिए कि सिलेक्शन लेना है, चाहे वो कैसे भी लेना हो। ठीक है, मेहनत करो, जी तोड़ मेहनत करो, जितनी ज़्यादा मेहनत करोगे उतना ही फ़ायदा मिलेगा। अगर इस अटैम्प्ट में आपका सिलेक्शन मान लो नहीं भी हो पाता है तो निराश होने की आवश्यकता नहीं है। जो भी आपने पढ़ा है वो आपके पास ही रहेगा, कोई आपसे उसे छीन के नहीं ले जाएगा। तो जितना ज़्यादा पढ़ोगे आप ही को भविष्य में फ़ायदा मिलेगा। हो सकता है आपका MR का एग्ज़ाम ना निकले, लेकिन जो क्वेश्चन है वो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ MR के एग्ज़ाम में वो आएंगे, हो सकता है किसी और एग्ज़ाम में आपको वो क्वेश्चन मिल जाए, तो आपकी मेहनत कभी। ठीक है गाइज़, तो बस यही आपको बताना था। नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।